औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम सलीम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूं। हमारा जो आज का नुस्खा है ये तरियाक है खुशक खांसी का। खुशक खांसी के लिए बेहतरीन चीज़ है और यह सिर्फ हुक्मा कराम के लिए नुस्खा है। आम बंदा इसको ना बनाए। अगर वो तिब को समझता है, तिब को इल्म रखता है, आगाही रखता है इल्म तिब की, तो फिर वो इसको बना सकता है। अदरवाइज़ वो अपने किसी भी करीबी मुआलिज से इस दवा को बनवा सकता है जिसको ये मर्ज है, तकलीफ़ है। हुक्मा कराम के लिए एक बेहतरीन नुस्खा, इसको अपने मतलब की जीनत बनाएं। बड़े बड़े महंगे नुस्खों से ये नुस्खा कीमती है। इस नुस्खे के अंदर सिर्फ 2 अज़ा शामिल हैं। उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को खुद भी सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इनवाइट करें, अपने दोस्तों को भी चैनल सब्सक्राइब करवाएं, बेल आइकन को सी फास्ट पे कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। आप दोस्त तावन करेंगे तो ये सिलसिला इंशाअल्लाह ताला बढ़ता रहेगा और ये उसी वक्त सूरत में मुमकिन है जब आप दोस्त अहबाब तावन फरमाएं। मैं आपकी मोहब्बतों के लिए आपका मशकूर हूँ। आप दोस्त अहबाब अपनी मोहब्बतें निछावर करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला हमारी भी कोशिश होती है कि आपको मुजरब से मुजरब जो है नुस्खा वो दिया जाए। ये तिलस्मी दवा के नाम से मशहूर है और इसके अंदर सिर्फ 2 अज़ा शामिल हैं। नंबर 1 पे है सुहागा और नंबर 2 पे है शीरे मदार, आँख का दूध, पंजाबी में कहते हैं आँख का दूध, उर्दू में कहते हैं। अच्छा जी, आपने सुहागा जिसकी मिकदार आपको बताई गई है 100 ग्राम लेना है और शीरे मदार उसके ऊपर नीचे अच्छी तरह लेप करना है। किसी प्याले में रख लें सुहागे को और उसके ऊपर शीरे मदार डालें और अच्छी तरह उसको मिक्स करें। इसको 1 दिन के लिए खुशक होने दें, दूध खुशक हो जाएगा। उसके बाद आपने सुहागे को अच्छी तरह कूट लेना है। पहले भी आपने सुहागा जो है वो इसी तरीके से चूरा बनाना है। चूरा बनाने के बाद शीरे मदार आपने डालना है और ये किसी आपने चीनी के प्याले में आपने करना है। इसको रख कर ऊपर आपने शीरे मदार डाल देना है और 1 दिन के लिए आपने रख देना है ताकि ये शीरे मदार उसके अंदर जज़ब हो जाए और खुश्क हो जाए। ठीक है जी। जब आपका शीरे मदार खुश्क हो जाएगा तो उसके बाद आपने तवे के ऊपर या किसी भी फ्राई पैन में रख कर आपने इसको ब्रियां करना है। सुहागा फूल जाएगा और इसकी जो रंगत है वो काले रंग में आएगी, स्याह होगी, आप रंगत होगी। तो ये आपकी दवा जो है वो तैयार हो चुकी है। कोई मुश्किल नहीं है, सिर्फ ये अनाड़ी बंदे के लिए ये नुस्खा नहीं है। आपने इसको इतना जो है वो ब्रियां करना है कि इसमें से धुआं निकलना ख़त्म हो जाए। जब धुआं निकलना ख़त्म हो जाएगा तो ये जो सुहागा है ये आपका ब्रियां हो जाएगा। तो इसके बाद आपने इसको बिल्कुल बारीक खरल करना है। बेहतर है इलेक्ट्रिक खरल में खरल कर लें। उसके बाद इसको आपने किसी भी कांच के जो शीशी है उसमें महफूज कर लेना है। अब इसकी जो मिकदार खुराक है वो सिर्फ 2 चावल हैं। ठीक है जी। और देना आपने शहद के साथ है। शहद आपका जो है वो खालस होना चाहिए, यह याद रखें। जंगली शहद हो, खालस हो। और इसकी जो मिकदार खुराक है वो सिर्फ 2 चावल है। ज़्यादा मिकदार नहीं देनी। ज़्यादा मिकदार देंगे तो दिल ख़राब होगा, उल्टी की तरफ जाएगा और मैदे के ऊपर डिस्टर्बिंग होगी। सिर्फ 2 चावल मिकदार खुराक है। दिन में 2 बार दे सकते हैं। मर्ज़ की शिद्दत के ऊपर मुनसर है, ठीक है जी, कि वो कितनी मिकदार जो है वो ले सकता है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा 3 खुराकें दी जा सकती हैं 1 दिन के अंदर, वरना 2 खुराकें जो हैं वो काफ़ी हो जाती हैं।
इसके फ़ायदे के ऊपर बात करें तो जब जिस्म में रतूबात खुशक हो जाती है ना जी, जिसकी वजह से गहरी खांसी होती है, खांस बंदा बेहाल हो जाता है, चलते वक्त उसका सांस फूल जाता है, 2 कदम भी चल नहीं सकता, खुशक खांसी लगातार होती है, ठीक है जी। इसकी ये मुजरब दवा है, बल्कि मुजरब तरीन दवा कहूँगा कि मुजरब तरीन दवा है। याद रखिए, बलगम की ज़्यादती होगी तो ये दवा वहाँ पर आपने इस्तेमाल नहीं करनी, बजाय फ़ायदा करने के आपके मरीज़ को नुकसान देगी। ये सिर्फ खुशक खांसी के लिए है और खुशक खांसी का ये तरियाक है, याद रखिएगा, ये खुशक खांसी का तरियाक है। और खुशक खांसी इंशाअल्लाह ताला चंद दिनों के अंदर ही बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इससे रतूबात पैदा होंगी और बलगम का जो इखराज है वो बेहतर हो जाएगा, आपका मरीज़ ज़िंदगी की तरफ आ जाएगा। इसी तरह की मुफीद वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को खुद भी सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों से भी चैनल को सब्सक्राइब करवाएं। हाजिर होंगे इंशाअल्लाह ताला एक मुफीद व मुजरब वीडियो के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।